नमस्कार भाई दोस्तों बहुत साथियों का एक सवाल था कि भाई वो नक्शा कौन सा है जो कि पारित किया गया है कि ये नक्शा पास हो गया नक्शा पास हो गया आज आप वो ना उस नक्शे का वीडियो ही दिखाएंगे वीडियो दिखाएंगे और हाँ उस नक्शे में सबसे बड़ी ध्यान देने वाले योग्य बात यह है कि जो पंजाब का क्षेत्र है ना संयुक्त पंजाब का क्षेत्र है वो पीले रंग में दिखाया गया है ये याद रखना इस बात को नंबर एक बात नंबर दो बात जो कि चिंटुओं के साथ या अपने चंगू मंगू भिखमंगू इनके साथ हो रहा है ये तो अभी हाँ मेरे भाई और ज्यादा होगा। और ज्यादा ज्यादा होगा होने वाला है जो कि आपको पहले भी बताया था दोबारा फिर याद दिला रहे एक बार याद दिलाना जरूरी होता है और हाँ पन्नू ने भाई एक और वीडियो बना दिया पंजाब के लिए पन्नू ने एक और वीडियो बना दिया पंजाब के लिए चलो उस पर बाद में बात करेंगे पहले आपको बता देते मोटी मोटी बातें जो कि अमेरिका ने मांगा है गौतम अडानी को या सागर अडाणी को या छह बंदे और हैं उनको मांगिया है वो सौंपना पड़ेगा सौंपना पड़ेगा नहीं तो ना जो ब्रह्मांड गुरु है इसको और ज्यादा दिक्कत हो जाएगी और ज्यादा दिक्कत हो जाएगी और इसको दिक्कत इतनी बड़ी हो जाएगी कि इसकी समझ में नहीं आएगी इसकी समझ से बाहर हो जाएगी अनपढ़ बटवारी बस्ता भारी कोई भी कहीं भी साइन करवा लेता है साइन करके आ जाता है आपको बताया था ना दस उनके ऊपर साइन हुए थे और आपको कितना बताएगा सिर्फ दो का बताया गया था वो दस का तो अब आपके सामने आएगा ना अभी तो सिर्फ अडाणी को सागर रानी को और इनको मांगा गया है अभी तो बहुत बड़ी बड़ी मछलियां बाकी हैं सम्मंतो गृह मंत्री साहब के भी खिलाफ निकले थे सम्मंतो डोभाल साहब के खिलाफ भी निकले थे उन सबको मांग लिया अमेरिका ने उन सबको मांग लिया अमेरिका ने अच्छा फिर ये अपने क्या बोलते हैं पन्नू साहब अभी उसके लिए वीडियो बना रहे हैं पंजाब के लिए वीडियो बना रहे हैं वो ये तो वीडियो आपको सुनाएंगे लेकिन हाँ आज आपको नक्शे वाला वीडियो जरूर दिखाएंगे जो कि पन्नू ने पता नहीं भाई मुलाकात की है या नहीं किए ट्रम्प साहब से लेकिन उसके बाद ये नक्शा जारी हुआ है उसके बाद ये नक्शा जारी हुआ है ये नक्शा क्यों जारी हुआ किस लिए जारी हुआ कैसे जारी हुआ ये तो भाई देखो वो ढूंढना तो मंडिया और उसके दलालों का काम होता है मंडियों के दलाल कहाँ कुंभ मूब के लगा रही अभी तो डुबकी से बाहर निकलेंगे ना तब तक तो लंका लग जाएगी और उन्तीस फरवरी को अगर ये कुंभ खत्म होगा उसके बाद एक महामारी आ जाएगी महामारी कहा से आएगी उसी पानी से आएगी जिसमें तुम डुबकी लगा रहे हो ये भी याद रखना इस बात को आज आपको बता रहे हैं उसके बाद 29 फरवरी के बाद महामारी आएगी महामारी के बाद तुम्हारी लंका लग जाएगी लंका लग जाएगी सबसे पहले तो ना आप ये पन्नू का ये वीडियो सुनो जो कि भगवंत मान के लिए बनाया है उसने भगवंत मान के लिए

पर सिक्स जस्टिस हथियार कलम के रख रही है पंजाब आजाद आपने सबसे बड़ी बात सुनी सबसे बड़ी बात जो इसने बोल लिया कि जो पोस्टर लगा सकते हैं रोकट चुक सकते हैं ध्यान से सुनना बात को लेकिन जो एश एफ जी है सिख फॉर जस्टिस का है, वो हथियार कलम को बना के रखेगी कलम को और कलम की मार सबसे बड़ी मार होती है अगर आपको ना पता हो तो बता रहे हैं कलम की मार सबसे बड़ी मार होती है एक वीडियो और है ये भी आपको दिखा तो सकते हैं लेकिन इसलिए नहीं दिखाएंगे क्योंकि इस वीडियो के अंदर ना कुछ एक बातें ऐसी हैं जो कि आपको ना ऐसहज कर देंगी ऐसहज कर देंगी इसलिए वीडियो नहीं दिखाएंगे नक्शे वाला वीडियो आपको जरूर दिखाएंगे ये कन्फर्म है लेकिन ये जो वीडियो है इसके अंदर जो भाषा का प्रयोग हुआ है हम उसका समर्थन नहीं करते लेकिन अगर आप करते हो तो सुन लो ये जो लोग कर रहे हैं देखो कुछ भी सही है एक संवैधानिक पद के ऊपर बैठा हुआ है बड़े भले ही फेंकू हो पनौती हो कुछ भी हो फेंकू है पनौती है सब कुछ है लेकिन कुछ भी सही इतने करोड़ों अंधभक्तों का पापा है बगैर शादी के इतने करोड़ अंधभक्त पैदा हुए हैं ऐसे थोड़ी पैदा हो गए ये कहीं आप सोच रहे एक दो दिन में पैदा हो गए ये एक दो दिन में थोड़ी ना पैदा हुए हैं ये मेरे भाई बहुत मेहनत लगी है बहुत मेहनत लगी तब जाके पैदा हुए हैं सो साल की मेहनत का नतीजा ये अंधभत है कहीं आप सोच रहे हो कि ये तो बस ऐसे ही दो हजार चौदह में पैदा हो गए ना, ना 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 सो साल से मैंने तोरी थी और ये तो अंध भक्तों का क्या बोलते हैं अब क्या ही बोल रहे आप समझ जाओ खुद ही समझ जाओ अंध भक्तों की कौन बताएगी ये कैसे पैदा हुए कैसे गुफाओं में मतलब के प्रयोग या क्या प्रयोग किया गया ये देखो अंध अंधभ जाने भक्तों के माता पिता जाने लेकिन इनका पिता एक है माता इनकी अनेक है इतना कहेंगे पिता एक है माता ही एक है अब सबसे बड़ी बात आती है भाई वो नक्शा कौन सा है जो कि दोबारा पारित किया गया है और बार तो नक्शा पारित तो ना ये नक्शा बड़ा जबरदस्त पारित तो भाई बड़ा जबरदस्त पारित तो होया नक्शा सबसे पहले तो आपको उस नक्शे का वीडियो दिखाते हैं वीडियो खुद देखना और खुद बताना सबसे पहले वीडियो देखो पर तुम देखो कि हरिद्वार जी मुजफ्फरनगर बिजनौर नैनीताल ਮੋਤੀਆਪੁਰ ਉਦਮ ਸਿੰਘ ਨਗਰ ਮੁਰਾਦਾਬਾਦ ਰੋਦਰਪੁਰ ਪੀਲੀਪੀਤ ਸ਼ਾਹਜਹਾਨਪੁਰ ਹਰਦੌਲ ਸੀਤਾਪੁਰ ਬਰਹਿਚ ਲਖੀਮਪੁਰ ਖੇੜੀ ਉਹੀ ਲਖੀਮਪੁਰ ਖੇੜੀ ਆ ਜੀ ਜਿੱਥੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਗੱਡੀਆਂ ਥੱਲੇ ਦੇ ਕੇ ਧੜਕੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਸੀ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆ ਦੇ ਕੇ ਦੇ ਕੇ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੇਖੋ ਕਿ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਇਲਾਕਾ ਚਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇਹ ਇਲਾਕਾ ਕਲੇਮ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਬਾਦ ਕੀਤਾ ਲਖੀਮਪੁਰ ਖੇਰੀ ਭਰਿਆ ਪਿਆ ਜੀ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਲਕੁਲ ਤੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਹੱਕ ਵੀ ਫਿਰ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਬਣਦਾ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਬਣਦਾ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਹ 벨ਟ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਹਿਸਾਰ ਰਿਵਾੜੀ नरौल, भी ने की ये जो तो भी आपको बार बार बताया गया था बार बार समझाया गया था लेकिन आपकी समझ में नहीं आया अब ये नक्शा जो जारी हुआ है ये ऐसी हवा तो में तो जारी नहीं होया होगा कि भाई हवा में नक्शा बना दिया और हवा में ही जारी हो गया हवा में नक्शा जारी नहीं होता कभी भी ये बात याद रखना आप कभी हवा में नक्शा जारी नहीं होता लेकिन ये नक्शा जारी हुआ दूसरी तरफ से ट्रंप तुम्हारे को डोज के ऊपर डोज के ऊपर डोज के ऊपर डोज दे रहा है रुपया डाउन शेयर मार्केट डाउन सुबह जैसे लोग उठते हैं धड़ाम धड़ाम की आवाज आती है लोग सोचते कहीं भूकंप आ गया कहीं भूकंप नहीं आऊ भूकंप ना शेयर मार्केट के अंदर आया हुआ है सुबह उठते ही धड़ाम उठते ही धड़ाम उठते ही धड़ाम और अभी ये सरकारी जो जिसको बोलते हैं सस्ते चिलंबा चिलगोचे ये सरकारी लोग क्या दिखा रहे हैं देखो रुपया सबसे ताकतवर है डॉलर के सामने ये कुछ नहीं है तुम्हारे को बैक आ रहे हैं ताकि तुम पैसे लगा दो शेयर मार्केट के अंदर तुम पैसे लगाओगे तुम्हारे पैसे डूब जाएंगे और उसके बाद कोई जवाबदार नहीं होगा कोई जवाबदार नहीं होगा क्योंकि तुम्हारे हीरो तो गुटका शराब दारू वगैरह बेचने में मस्त है ना मस्त है वो वहां पे तो इसलिए ना सबसे पहले आपको बता देते हैं अगर कोई शेयर मार्केट में पैसे लगा रहे हैं ना तो अपने पैसे निकाल लो पैसे निकाल लो कुछ भी बचा कुचा मिलता ना उसको निकाल लो नहीं तो तुम डाउन में जाने वाले हो तुम्हारा उठने वाला है और जो भी ये क्या है सही है मुचल फंड पुचल फंड क्या भी बोलते हैं उसको इसमें रहे हैं ये भी डूबने वाले हैं हैं सभी डूबने वाले तुम्हारे अगर बैंकों के अंदर पैसे हैं वो भी डूबने वाले हैं अब इस बारे में आप लोगों की क्या राय है भाई आप लोग अपनी राय रखना किराय का इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर बनाना दोस्तों ऑफिशियल दीपक भोज यूट्यूब चैनल बात और सच की करेंगे हक हाँ सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आंखों वाहे गुरु जी का खालसा वाहि गुरु जी की फतेह